नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल सुनील एपिक टेक में। आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम दिखाने वाले कैंडी की मशीन, जो अपने कैंडी खाते हैं उसकी मशीन कैसे बनती है, सारा प्रोसेस इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। कैसे कॉपर की लाइनें बनाती है, उसमें नाइट्रोजन भर के लीकेज कैसे चेक करते हैं, गैस कौन सा डालते हैं, सब कुछ टेस्टिंग से लेके सब कुछ सारी चीज़ें इस वीडियो में देखने को मिलेगी, तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बनी रहना। 8 मूल कैंडी मशीन बनाने के लिए कॉपर कॉइल यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम उसकी साइज निकाल लेंगे और उसको मार्क करके फिर काटेंगे। फिर हमने उसका माप ले लिया है। अब यहाँ पे हम मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद ट्यूब कटर से पाइप को काट देंगे। इस तरह हम सब बहुत सारे टुकड़े काट लेंगे। उसके बाद हमने जो कॉपर पाइपें काटी है उसको एक एक करके एक साइड में, सभी पाइपों में एक साइड जॉइंट मार देंगे कुछ इस तरह से। तो हमने सभी पाइपों में बैंड मार दिए है जॉइंट को ब्रेजिंग करके। कॉपर की पाइपलाइन जाए वैसे हमने होल कर दिए है अपने एसएस के पतरे में। उसके बाद पतरे को हम स्टैंड बना देंगे, जिसमें एक एक करके कॉपर की पाइप डालेंगे कुछ इस तरह से। बारी बारी हम जो हमने जॉइंट मारा था वो पाइपलाइन एक एक करके अंदर डाल देंगे कुछ इस तरह से। सारी पाइपलाइन डालने के बाद हम यू बैंड डाल देंगे और उसमें जो ब्रेजिंग है वो कर देंगे। जो एक साइड हमें खुला रखा था उसको हम जॉइंट मार देंगे कुछ इस तरह। और पूरा प्रोसेस हो गया है। बारी बारी हमने फिर से पाइप डाली है और उसके बाद हमने ब्रेजिंग कर दिया है। सारी कॉइल को एक एक करके अंदर डालेंगे, उसके बाद बैंड डालेंगे और फिर ब्रेजिंग मार देंगे कुछ इस तरह से। हमारी कैंडी की कॉइल रेडी हो चुकी है। उसके बाद हम इसमें प्रेशर भरेंगे नाइट्रोजन 400 PSI हम रखेंगे प्रेशर उसका। और उसके बाद लीकेज टेस्टिंग करेंगे। 15 घंटा प्रेशर होल्ड रखेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में।